फिर से बोलो क्या क्या है। सो टुडे मॉर्निंग व्हेन आई वाज इन माय शावर आई वाज थिंकिंग ऑफ दिस पर्सपेक्टिव कि डाटा माय होल लाइफ आई हैव बीन थिंकिंग ऑफ डाटास व्हाट एवर डिसीजंस आई हैव मेड इज बेस्ड ऑन डाटा व्हाट एवर कंक्लूजंस आई हैव बीन बेस्ड इज ऑन डाटा थिंकिंग ऑफ अ पर्सपेक्टिव ऑफ थिंग्स व्हिच आई हैव बीन डूइंग आल्सो इज आल्सो बेस्ड ऑन डाटा। हम जिंदगी में कुछ भी करते हो कुछ भी करते हो एनीथिंग विच वी डू इज बेस्ड ऑन समथिंग विच वी हैव नोन व्हाट नोन इज द डाटा व्हाट वी हैव इन आवर हेड इज द डाटा ऑन बेस ऑफ दैट वी कंक्लूड ऑन सर्टन थिंग्स और सर्टन एस्पेक्ट्स ऑफ थिंग्स इफ यू डोंट हैव दैट कलेक्टिव मेंटेलिटी देन वी विल नॉट हैव दैट एस्पेक्ट ऑफ एनालिसिस। जब तुम मेरे से कहते हो ना कि तुम इतना कैलकुलेट कैसे करते हो तुम इधर गया है उधर गए इधर दैट इज बेस्ड ऑन डाटा द वे यूअर माइंड इज ऑल्सो स्ट्रक्चर्ड इज ऑल्सो बेस्ड ऑन डाटा। एक मेंटी से तुम बात करते हो सो देन द कैलकुलेशन विच यू कम इन इज बेस्ड ऑन द डाटा और व्हेन आई एम इंटरेक्टिंग विद पीपल व्हेन आई एम डूइंग सर्टेन थिंग्स इज ऑल बेस्ड ऑन डाटा। विदाउट डाटा दिस वर्ल्ड इज एम्प्टी without information this world is empty all the information which we gather is the data so that is the reason I think I am getting more inclined to the data analysis or the data analytics or the business analytics which drives forward that is a good thing right to have that concept of what we are moving ahead or what we are doing things is not limited to any certain things or there is no limit to it but what we conclude is based on it. It's good. मुझे बोलते हो ना कि when you are doing certain things, मैं इसके दो स्टेप आगे का सोच के बताता हूँ how do you end up there? It is based on your experiences. It's based on your interpretations. It's based on your thought process. How did all these thought process come in? It is based on certain datas which you have stored in your memories. So you're saying all the experiences and all the observations are also a type of data which we gather over the period of time. Yes. Our lifetime and hence we live our life or make decisions based on those experiences and observations. Yes. Actually, a person's life is based on the data which he collected. If he doesn't have those analysis, he will be living ki aaj ye kiya, aaj wo kiya, wo person kiya, and it will not be a routine thing. The way he is performing in his life or the way he is doing certain things, aaj wo ek kaam kar raha hai, agle din wo wahi kaam kar raha hai. To kal ka jo kiya hai, usne kuch galti ki ho, to usko wo data ke basis pe wo dusra usko modify karta hai. What is it? That is also data, right? So I also call life as experiments, na? Yes. Everything is one experiment. So when yes. we end the experiment, you get some trend data. Yes. For example, you like chocos. The day when you ate chocos, you liked it. Yes. Then more and more you replicated this experiment. Every day you got the data that you are feeling high energy, you are not feeling hungry all the time. Yes. It is tasty also. Yes. There are many variations also. It's nutrition. You can add protein to it. So you came up with the refinement of the experiment. Yes. With end of every experiment, you got a data. Yes. So that is making it more stronger. Yes. Okay. So I see them as experiments and experiences. You are saying that they are ultimately a form of data. Yes. Okay. Makes sense. Yes.
So when you correlate to these things in life, on the basis of that, when you leave, that is how our mind works. All the formulations, all the conclusions which we get together, an end result, that is a collective formulation of that data. Even for a business, even for an institution, even for anything you do, all based on data. But we have not been taught, or my mind, our mind has not been driven into a circumstances where we have been taught this is the data, or this is the data analysis. Within because our life, this term came into play like 4-5 years back now. Yes. कर तो पहले भी सब लोग यही रहे थे. मैंने भी मेरी PhD में यही किया है. Yes. Everybody was doing the same things. पूरी लाइफ जो स्कूल में मार्क्स मिल रहे थे वो एक टाइप का डेटा ही था हमारी परफॉर्मेंस रिव्यू पे. Yes. और उसके बेसिस पे टीचर और पेरेंट्स हमें रिवॉर्ड या पनिश कर रहे थे ना. But we, तो, yes. मतलब लेकिन ये वर्ड, इसको ये टर्म कहते हैं, ये चीज का अवेयरनेस बहुत बहुत रीसेंट है. यस, बट व्हेन समवन केम अप विद द आइडिया ऑफ डाटा एनालिसिस, क्या है ये? पीपल वर क्यूरियस अबाउट इट, व्हाट इज दिस? इट इज पार्ट, लाइक इट इज वन ऑफ द चैप्टर ऑफ माय थीसिस. यस, डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन. यस, जो एक्सपेरिमेंट्स करके डेटा एनालाइज किया उसके रिजल्ट्स एंड डिस्कशन लिखा. यस, सो व्हेन इन दिस न्यू एज ऑफ डाटा एनालिसिस, व्हाट they are making into a core is that they are using certain tools. Hmm. Like Tableau, Power BI, means there are visualization. Yes, Python or R Logis. There are certain tools they use, and with the tools they are concluding it into a certain thing. So let's say अभी अगर हम individual की बात करो, और उसके पूरी life के ये जितने भी so called data की हम बात कर रहे हैं, हाँ, ये सबको मैं कहीं गैदर कर दूं, सो इट बिकम्स अ वेरी लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा. यस, सो नाउ यू आर सेइंग दैट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हैज द पावर टू एक्चुअली एनालाइज एंड ड्रॉ इंटरप्रिटेशंस एंड देन ब्यूटीफुली मेक विजुअल रिप्रेजेंटेशंस आल्सो आउट ऑफ इट. यस, हाँ, तो ये न्यू एज स्किल नहीं है एक्चुअली. नो, इट्स नॉट अ न्यू एज स्किल, बट द टूल्स इज अ न्यू एज. द डाटा विजुअलाइजेशन और द डाटा एनालिसिस करके एक टर्मिनोलॉजी बनाया और तुम उसको दिखा रहे हो इन अ सर्टन पर्सपेक्टिव. तुम उसको 3 महीने करके एनालिसिस करके वहां तक पहुंचो, ये 2 मिनट में करके तुम्हें वहां तक पहुंचा रहा है. दैट इज अ इंटेलिजेंस ऑफ द डाटा और द एनालिटिक टूल्स. सो लर्निंग दीज टूल्स एंड देन intelligently and intellectually applying it to yes our own respective fields, now that is a new skill. Yes, new awareness and new skill. It is, the skill has been there, but minimizing the time and bringing into an early stage where hum ye kar sakte hain. Hum 10 saal hamara accounting books leke hum jitna itna humne calculate kiya, acha ye saal mein itna kiya, ye saal mein itna kiya, is saal iske liye itna kiya, hum कैलकुलेट करके हम एक कंक्लूजन में बनते हैं. ये पूरा डाटा 10 मिनट में ये सॉफ्टवेयर बना के देता है तुम्हें. सो द सॉफ्टवेयर विच हैज बीन डेवलप्ड अलोंग विद दिस थिंग्स, व्हेन यू प्रेजेंट द राइट डाटा इन अ राइट फॉर्मेट, इट विल गिव यू द बेस्ट एंड रिजल्ट. सो अगर सारा को सॉफ्टवेयर ही करके दे रहा है तो ह्यूमंस की क्या जरूरत है? ह्यूमंस की जरूरत ये है कि ये फीड करने के लिए ह्यूमंस रहना चाहिए ना. तो तुम्हारे हाथ में जो डाटा है ये सॉफ्टवेयर को फीड तो करना चाहिए. इफ यू डोंट फीड इट इन द राइट वे, इट विल नॉट गिव यू द राइट रिजल्ट्स. लेट्स से हमारी ऑर्गेनाइजेशन में हम सब बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, हाँ, और हम टाइम एंड अगेन हम अपना डेटा फिल करते रहते हैं. ना, वो मतलब वो पार्ट ऑफ आर KPI है, हम कर रहे हैं हमारे KRA का पार्ट. तो फिर डेटा एनालिटिक्स के पर्सन की जरूरत क्यों है? डेटा एनालिटिक्स की पर्सन की जरूरत, तुम्हारी तरह कितने लोग होंगे? लेट्स से 30 हैं. 30 है, तो 30 लोगों का डाटा सिमट के एक एंड रिजल्ट बनाने के लिए किसी को तो करना पड़ेगा. हमने सॉफ्टवेयर लगा दिया तो
तुमने सॉफ्टवेयर लगा दिया, पर सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए एक बंदा चाहिए. That means it's a very limited scope ना देन. 30 लोगों की ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ एक स्कोप है डेटा एनालिटिक्स का. एक स्कोप है डेटा एनालिटिक्स का, पर ये चीज़ तो 10 मिनट में यहाँ तक करने के लिए एक चीज़ रहता है. बट फॉर यू टू गिव हिम दिस डेटा और बिफोर दैट व्हेन यू लर्न इट एंड गिव इट इन अ वेरी क्रिस्प मैनर, तुम्हारा क्रिस्प एनालिसिस कब बनता है? व्हेन यू आर ऑर्गेनाइजिंग और व्हेन यू आर कल्चरिंग यूर डाटा. तुम उसको रॉ डाटा दोगे कि अरे मेरा काम हो गया करके तुम बताओगे, तो देन द पीपल हु आर हायर पोजीशंस दे हैव टू मैनिपुलेट इट, दे हैव टू एनालाइज इट, दे हैव टू कमिट टू अ पॉइंट. व्हेन यू आर हैविंग दैट स्किल एंड गिविंग इट इन अ टू लाइनर कि ये है, देन दैट इज द बेस्ट पार्ट ऑफ इट. सो या सो देन व्हेन यू हैव द डाटा एज सच यू इंटरप्रेट इन टू अ सर्टन एस्पेक्ट, राइट? To draw the meaning out of that data. Yes. So then that will give you the better perspective. So data analyst क्या करेगा? वो meaning निकालेगा या वो software में data भरेगा? वो software में data भरेगा and he will give you certain conclusions on certain aspects. He need not, but हम जो mind process से उस data को evaluate करना चाहते हैं उसी तरह बनना के लिए हमें right data देना पड़ेगा. हमारे डाटा में वेरिएशन रहेगा तो एंड रिजल्ट भी वेरिएशन रहेगा. तो ह्यूमन माइंड्स, मुझे एग्जांपल लेके समझाओ. तुम मैकेनिकल इंजीनियर हो, हाँ. तो एक ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ बहुत सारे मैकेनिकल इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, हाँ. लेट से वो क्या है, HVAC, वो वाली ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये कंपनी है. अब यहाँ पे डेटा एनालिस्ट क्या कर रहा है? यहाँ पे आज के तरफ पे डेटा एनालिस्ट ये कर रहा है कि ही इज एनालाइजिंग द परफॉर्मेंस ऑफ इंडिविजुअल्स, ही इज एनालाइजिंग द प्रोसेस, ही इज एनालाइजिंग द सॉफ्टवेयर बिहाइंड दैट HVAC टेक्नोलॉजी. जो मशीन HVAC में काम कर रहा है, द एयर कंडीशनिंग यूनिट्स, तो एयर कंडीशनिंग यूनिट्स बराबर से काम कर रहा है कि नहीं, वो डाटा का एनालिसिस माइक्रोप्रोसेसर से हमें मिलेगा. तो माओ माइक्रो प्रोसेसर, हम वो डाटा कलेक्ट करेंगे, ये मशीन यहाँ पे इस वोल्टेज में इस एम्पियर करंट में चल रहा है तो कितना आउटपुट हो रहा है, इसका एफिशिएंसी क्या है, इसमें वोल्टेज वेरिएशन हो रहा है इसका एफिशिएंसी क्या है, राइट अमाउंट क्या है, और इसमें क्या क्या फीचर्स इंक्लूडेड है जो उसको राइट एफिशिएंसी में नहीं लेके आ रहा है, वेदर द पंप इज वर्किंग प्रॉपरली, वेदर द ब्लोअर इज वर्किंग प्रॉपरली. बट हाउ विल अ डेटा एनालिस्ट नो दिस? वो डेटा एनालिस्ट तो मैकेनिकल इंजीनियर नहीं है ना? नहीं है. तो वो तो सिर्फ डेटा एनालाइज करना जानता है. हाँ, दैट इज वेयर द टेक्नोलॉजी कम्स इन, द AI डिवाइसेस कम्स इन, द डाटा बेस्ड स्ट्रक्चर कम्स इन. देयर शुड बी सम टेक्नोलॉजी टू गेट दोज डाटा फ्रॉम दोज मशीन्स, राइट? दैट यू विल हैव टू डेवलप. दैट इज वेयर द कंपनी परफॉर्म्स. In my company assets, what they did was that they had this electromagnetic induction devices which was connected to the current output of that devices. Or pump ka jo electrical output hai na, us pe connect karte hai. Wherever there was a fluctuation, we were driving the data into the cloud servers. Is time pe us kitna current tha, kitna voltage tha, kitna PF tha, power factor tha. तो उस बेसिस में हम ड्राइवन करते हैं इसका परफॉर्मेंस चार्ट्स. इस परफॉर्मेंस चार्ट्स को आप एक्सट्रापोलेट करते हैं, एक्सट्रापोलेट करते हैं एंड इसको एनालिसिस करते हैं. तो इस मोमेंट में इसका ये था एंड वी विल बी एबल टू फिगर आउट कि ये कब ब्रेकडाउन हो जाएगा. सो व्हेन वी आर फिगरिंग आउट कि ये इतने टाइम पे ब्रेकडाउन हो जाएगा, तो वी विल टेल द कस्टमर कि हाँ, इस टाइम को आप ये बदलो, नहीं तो आपको ब्रेकडाउन होगा और आपको उसका एक्स्ट्रा रिपरकशंस होगा. सो दिस इज एन एनालिसिस विच वी आर डूइंग एंड लेटिंग देम नो बिफोर हैंड, एक्सेप्ट ये होने वाला है.